क्या आप भी रातों की नींद उड़ा देने वाली सूखी खांसी से परेशान हैं या सीने में जमा हुआ कफ निकलने का नाम नहीं ले रहा? बहुत सारे कफ सिरप पी लिए लेकिन आराम कुछ घंटों का ही मिलता है। अगर मौसम बदलते ही आपको खांसी जुकाम जकड़ लेता है तो आज का वीडियो बिल्कुल मत छोड़िए। आज मैं आपको आयुर्वेद का एक ऐसा रामबाण उपाय बताने वाला हूँ जिसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है और जो हर तरह की खांसी को जड़ से खत्म कर सकता है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल मेडिको विज्जू पर। मैं हूं आपका फार्मासिस्ट दोस्त विज्जू पटेल और आज हम रिव्यू करने वाले हैं खांसी और जुखाम की एक बहुत ही प्रसिद्ध आयुर्वेदिक औषधि का वैद्यनाथ का शीतोपलब्धि चूर्ण। आज जानेंगे इसके असल फायदे, इसे लेने का सही तरीका और क्या इसे बच्चे को दे सकते हैं या नहीं। दोस्तों, आयुर्वेद में शीतोपलब्धि चूर्ण को सांस की गंभीर बीमारियों के लिए अमृत माना जा गया है। चलिए देखते हैं इस 10 ग्राम की चूर्ण में कंपनी में क्या क्या मिलाया है। इसमें है वसलोचन 2.5 ग्राम जो गले की खराश और कफ को शांत करता है। दूसरा इसमें पिपली होता है दोस्तों, जो होता है वो 1.25 ग्राम जो जमे हुए कफ को पिघलाकर बाहर निकालती है। तीसरा इसमें इलायची होता है जो 0.625 ग्राम होता है। और चौथा इसमें दालचीनी होता है 0.3125 ग्राम जो फेफड़ों की सूजन कम करता है और भूख बढ़ाने में मदद करता है। दोस्तों, इसमें सीता और मिश्री भी 5.325 ग्राम होता है जो गले को ठंडक देता है। अब बात करते हैं कि ये काम किस किस बीमारी में आता है। सूखी या कफ वाली दोनों तरफ से खांसी में यह काम आती है। अगर आपके हाथ पैर में जलन होती है, जुखाम या खांसी की वजह से भूख नहीं लग रही है या शरीर में सुस्ती और कमजोरी आ गई है तो ये उसमें भी बहुत फायदेमंद है। अब सबसे इम्पोर्टेंट बात, क्योंकि आयुर्वेद में दवा से ज्यादा उसे लेने का तरीका मायने रखता है। आपको इस चूर्ण को सीधे पानी से नहीं मिलाना है। सही तरीका आधा से 1 चम्मच लगभग 3 से 5 ग्राम शीतोपलब्धि चूर्ण ले और उसमें थोड़ा सा शहद मिला ले। इसे उंगली से चाट कर खाएं। इसे दिन में 2 बार सुबह और शाम को ले सकते हैं। अगर आपको सूखी खांसी बहुत ज्यादा है तो आप इसे थोड़े से शुद्ध घी के साथ भी ले सकते हैं, लेकिन हमेशा याद रखें शहद और घी को कभी भी बराबर मात्रा में नहीं मिलाना चाहिए। अगर इसकी प्राइस और पैकेजिंग की बात करें तो मेरे हाथ में जो वैद्यनाथ का यह पैक है जो 30 ग्राम का है और इसकी एमआरपी लगभग 99 की है। इसकी सेल्फ लाइफ पूरे 2 साल की होती है। जैसे कि आप इसकी मैन्युफैक्चरिंग 10/2024 और एक्सपायरी 9/2026 डेट देख सकते हैं। यह आपको किसी भी मेडिकल स्टोर या आयुर्वेदिक दुकान पर आसानी से मिल जाएगा। क्या इसके कोई साइड इफेक्ट है तो जवाब है नहीं। यह पूरी तरह से सुरक्षित है। बच्चों के से लेकर बुजुर्गों तक इसे कोई भी ले सकता है, लेकिन एक सावधानी, क्योंकि इसमें आधी मात्रा सीता यानी मिश्री चीनी की होती है। इसलिए जो लोग डायबिटीज के मरीज हैं उन्हें इसका सेवन बिना डॉक्टर की सलाह से नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, अगर आप भी कफ सिरप पीकर थक चुके हैं तो एक बार इस शीतोपलब्धि चूर्ण को शहद के साथ ट्राई करके जरूर देखें। आपको पहली खुराक से ही फर्क महसूस होगा। अगर आपको आज यह रिव्यू पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और अपनी फैमिली के साथ शेयर जरूर करें, उन्हें भी इसका फायदा मिल सके। दवाइयों की ऐसी ही सही जानकारी के लिए मेडिको विज्जू चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए।